गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज मैं आई हूँ आप लोगों के बीच एक छोटा सा सॉल्यूशन लेके। हाउ टू प्रिवेंट अ चाइल्ड फ्रॉम यूजिंग मोबाइल फ़ोन्स एंड टीवी। ये हर घर का, हर पेरेंट्स का बहुत बड़ा हेडेक है कि हम अपने बच्चों को कैसे दूर रखें मोबाइल फ़ोन से, टीवी से। इसके लिए हम लोग ने एक छोटा सा स्टेप उठाया था और बजीज़ घर में लेके आए हम लोग। बजीज़ देखकर बच्चे तो बहुत खुश हो गए। अब जब बच्चे खुश हो गए तो हम लोगों को लगा चलो अच्छा है, थोड़ा टाइम इनका स्पेंड हो रहा है ये बजीज़ के साथ। तो इसके लिए हम लोग ने सोचा कि बजीज़ का बढ़िया से केज बनाया जाए। तो हम लोग ने केज बनवा लिया। फिर उसके बाद अब केज को डेकोरेट करना था। उसकी इंटीरियर डेकोरेशन भी बहुत मैटर करती है क्योंकि हमें अब बच्चीज़ के कंफर्ट भी देखना है। तो ये काम मेरे हस्बैंड और फादर इन लॉ ने बखूबी निभाया। पहले केज को अच्छे से पेंट किया, पेंट करके उसको उन चीज़ों से डेकोरेट किया जो घर में अवेलेबल थी, क्योंकि हम लोग नहीं चाहते थे ज़्यादा स्पेंड करना मनी स्केच पे और उन्हीं चीज़ों को यूज़ करना चाहते थे जो घर में अवेलेबल हों। तो घर में जो टॉयज़ थे बच्चों के, जो बच्चे नहीं खेलते थे, और वो ऐसे वेस्ट मटेरियल जो स्केच के लिए यूज़फुल होंगे। तो देखिए ये केच कैसे इन लोगों ने डेकोरेट किया है। और बच्चीज़ को 2 दिन वेट करना पड़ा उनको केज में वापस रखने के लिए। तो तब तक वो एक छोटे से केज में थे। और आप लोग देखिए ये हम लोग का टेरेस है, इस टेरेस पे ही हम लोगों ने केज बनवाया है। और बजीज़ 2 दिन के बाद जब गई अंदर तो दे वर वेरी हैप्पी और वेरी चेयरफुल और इन्जॉय कर रही थी अपना ये न्यू केज, डेकोरेटिव वन। मगर इसको शिफ्ट करने में हमारी वॉल जो है काफ़ी डैमेज हो गई थी। बहरहाल जो भी था, ओवरऑल ये एक गुड स्टेप था हम लोग के बच्चों के लिए। तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगी आप लोग भी कुछ ऐसा ही स्टेप उठाएं। थैंक यू।